और जमाना उसे ही बदनाम करता है जिसे जमाना दबा नहीं सकता। मुंह पर तो सब मिठ्ठे होते हैं, पर मसला तो अंदर की बेईमानियों का है। इसलिए तमाशा करने से बेहतर है कि चुप रहकर लोगों की औकात देखो। वक्त सबकी असलियत दिखा देगा। शोर मचाकर खौफ पैदा करना तो बच्चों का काम है। इंसान का व्यक्तित्व अगर दमदार है तो महफिल में शांत बैठना भी पसीने छुड़ा सकता है। इसलिए आप जमीन पर बहुत कम समय के लिए आए हैं। तरक्की करते रहो, विरोधी बनते रहेंगे। अहमियत ना मिलने पर पसंदीदा चीजों को ठोकर मारो, फिर दुनिया आपकी जूती की नोक पर ना आ जाए तो मुझे देखना बंद कर देना।